देश भर में झमाझम बारिश का दौर लगातार जारी है। एक तरफ जहां लगातार हो रही बारिश ने किसानों की चिंताएं दूर कर दी हैं, तो वहीं कई लोगों को परेशानियों का भी सामना करना पड़ रहा है। अशोकनगर के पिपरई में बारिश से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। तेज बारिश के चलते नदी नाले उफान पर हैं, कई इलाके जलमग्न होने से आवागमन बंद हो गया है। एक तरफ जहां बरखेड़ा गांव की पुलिया बारिश से टूट गई है, तो वहीं मुंगावली जाने के लिए सड़क मार्ग से जनसंपर्क भी टूट गया है। मार्ग बंद होने से प्रसूताओं और मरीजों को अस्पताल ले जाने में काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।